हॉटेल सवाई मल्हार फॅमिली रेस्टॉरंट बार व बँकवेट हॉल एसी नॉन एसी ग्राहकांच्या पसंतीस पडलेलं मुंबई नाशिक महामार्गावरील एकमेव ठिकाण लग्न समारंभ साखरपुडा वाढदिवस सेवानिवृत्ती तसेच विविध कार्यक्रमांसाठी उत्तम ठिकाण हॉटेल सवाई मल्हार आणि सवाई बँकवेट हॉल चवीचा शोध इथेच संपतो नमस्कार मी संजय भालेराव शहापूर गजालीत आपले स्वागत आहे एकशे आठवा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर संकल्प दिवस प्रचंड उत्साह उत्स्फूर्तपणे साजरा तीन लाख लोकांनी केले संकल्पभूमी बडोदा येथे बाबासाहेबांना अभिवादन भारताचे राष्ट्रीय धाम संकल्पभूमी सयाजी बाग वडोदरा येथे मंगळवारी तेवीस सप्टेंबर रोजी एकशे आठवा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर संकल्प दिवस प्रचंड उत्सवात उत्स्फूर्तपणे साजरा करण्यात आला संकल्पभूमी भीमसागर उसळला होता यावेळी तीन लाख लोकांनी बाबासाहेबांना अभिवादन केले या याप्रसंगी आदिवासी समाजाच्या एकता परिषदेच्या वतीने अनोखी लक्षवेधी शोभायात्रा काढून मानवंदना देण्यात आली તે બધા લાઈન તમે પ્લીઝ પ્લીઝ બધા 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 साथियों आज का दिन बहुत ही खास दिन है आज संकल्प भीम संकल्प दिवस महोत्सव के दिन में मनाया जा रहा है ये दिन बाबा साहब जब राजा के काल में यहाँ पे नौकरी करने आए थे तो 11 दिन उन्होंने यहाँ पे नौकरी की थी तो उस दौरान बाबा साहब को जो अपमान और जो यहाँ पे जाति भेद के कारण जो उनको यहाँ पे अपमान हुआ था जो उनको झेलना पड़ा था उस कारण बाबा साहब ग्यारह दिन से ज़्यादा यहाँ नौकरी नहीं कर पाए और नौकरी छोड़कर मुंबई जाने के लिए वापस ट्रेन पे रेलवे स्टेशन गए तो जब रेलवे स्टेशन पहुंचे तो चार घंटा उनकी ट्रेन लेट थी तो बाबा साहब सयाजी गार्डन में एक बरगद के पेड़ के नीचे वहाँ पे बैठे ट्रेन लेट होने की वजह से तो वहाँ पे उन्होंने सोचा कि मैं इतना शिक्षित होकर मैं इतना पढ़ा लिखा होकर मेरे साथ ही अमानवीय व्यवहार होता है मेरे साथ ही इस जाति लोग यहाँ पे इतना अपमानित करते हैं तो सोचो मेरा समाज तो कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं है तो उनके साथ कैसा होता होगा तब बाबा साहब ने संकल्प लिया कि आज के बाद मैं नौकरी नहीं करूँगा और पूरा जीवन इस अपने समाज को इस गुलामी से इस छूटा छूत थुत की बीमारी से बाहर निकालने के लिए संघर्ष करूंगा और बाबा साहब ने यह संकल्प लिया और इसी को दिन को यहाँ संकल्प दिवस महोत्सव के दिन में मनाया जाता है जो हम आज सभी भारत के अलग अलग जगहों से आकर इस महोत्सव में शामिल हुए हैं इस यात्रा में शामिल हुए हैं तो आपका आपका नाम और परिचय दीजिए जी सर मेरा नाम मुकेश सुरेश निकुम है मैं बरोडा से ही हूँ वैसे बेसिकली महाराष्ट्र से हूँ नंदुबाद से, लेकिन फिलहाल बरोड़ा में ही रहता हूँ सर जय भीम नवोदय मैं सावित्री बाई फुले मेरा नाम निर्मला पुरुषोत्तम चलो ताज्या घडामोडींसाठी पाहत राहा शहापूर गजाली धन्यवाद